एक दिन एक बिल्ली को जंगल में एक इंसानी बच्चा रोता मिला। बिल्ली गांव से गाय का दूध चुरा कर लाई और उसे चम्मच से पिलाया। वो बच्चा धीरे धीरे बड़ा हुआ। एक दिन बिल्ली बोली, मेरे लिए पिज्जा लाओ। बच्चे के पास पैसे नहीं थे तो उसने पानी पूरी का ठेला लगाया। बंदर लोग पानी पूरी खाता, फिर बच्चे के पास पैसा हुआ। फिर बच्चे ने शहर से ट्रक भरकर पिज्जा लाया। बिल्ली को पिज्जा खिलाया क्योंकि ये रिश्ता खून का नहीं, प्यार का था। बच्चा रोने लगा, लाइक सब्सक्राइब नहीं क्या?